बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं किचन विद लाबिश यूट्यूब चैनल। तो आज मैं खाने जा रही हूँ बहुत टेस्टी मज़ेदार से बनने वाले रमज़ान स्पेशल चिकन चीज़ बॉल्स। ये बहुत ही टेस्टी से बन के तैयार होते हैं। तो चलो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया एक चॉपर, इसमें ऐड कर देंगे चिकन, हाफ़ kg प्याज, 4 अदद मीडियम साइज़ के, मस्टर्ड पाउडर 2 टेबल स्पून, ब्लैक पेपर पाउडर 1 टेबल स्पून, रेड चिली फ्लेक्स 1 टेबल स्पून, सॉल्ट 1 टेबल स्पून, ग्रीन चिलीज़ ले लिए मैंने 3 से 4 अदद। तो ये सारी चीज़ें चाहिए बैटर तैयार करने के लिए चिकन चीज़ बॉल्स का। तो तमाम चीज़ें ग्राइंडर के अंदर ऐड कर देंगे, चॉपर के अंदर, और इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। सोया सॉस 4 टेबल स्पून, चिली सॉस 2 to 3 टेबल स्पून, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे इसमें 1 टेबल स्पून। आप चाहें तो साबित भी ऐड कर सकते हैं लहसुन के और अदरक के जगह। ब्रेड क्रम्स ऐड कर दिए मैंने 2 to 4 टेबल स्पून। आप ब्रेड भी ऐड कर सकते हैं सोक करके, फिर उसका पानी निचोड़ लीजिएगा, वरना ब्रेड क्रम्स ऐड कर दें। दोनों चीज़ों से बाइंडिंग अच्छे तरीके से हो सकती है। तो अब इसका बोल तैयार कर लेंगे। पहले हाथों को ग्रीस कर लेंगे ऑयल की मदद से, ताकि जो बैटर है वो हाथों के ऊपर चिपके नहीं। थोड़ा सा बैटर ले लेंगे, इसमें ऐड कर देंगे सेंटर में चीज़, मोज़रेला और चेडर दोनों मैंने ले लिए। मोज़रेला चीज़ से स्ट्रेचेस बनते हैं इसलिए मैंने वो लिए, और चेडर भी ले सकते हैं आप, दोनों में से कोई एक भी ले सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। मैंने दोनों लिए। छोटा छोटा क्यूब ऐड कर देंगे ताकि जो चीज़ बॉल्स है बहुत ही मज़ेदार और चीज़ी से बन के तैयार हो। तो मैंने बॉल तैयार कर लिया। 1 अदद अंडे ले लिए थे मैंने, 2 अदद अंडों को पहले से फेंट लिया था। ब्रेड क्रम्स इसमें ज़रूरत। अब इन्हें कोट कर लेंगे। तो तमाम मैंने चीज़ बॉल्स तैयार कर लिए हैं। आप इन्हें 1 मंथ तक स्टोर कर सकते हैं आराम से। रमज़ान से पहले बना के रखें, रमज़ान में बनाएं, बहुत टेस्टी से लगते हैं। आप इन्हें 1 मंथ फ्रीज़र में स्टोर करें और आराम से जब आपका दिल चाहे निकाल के फ्राई करें और इन्जॉय करें। इफ्तारी के टाइम तो ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही मज़ेदार से लगते हैं। तो मैंने सर्व कर लिया है। तो बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार चिकन चीज़ बॉल्स तैयार है। अब इसकी लुक चेक करें। नेक्स्ट रेसिपी के लिए अल्लाह हाफ़िज़।